ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਐਲਡਰ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਗਵਾਇਆ? ਆਭਾ ਆਭਾ ਨਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਤੇ ਹਰ ਸਿਸਟਰ ਵਾਂਗੂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਸਟਰ ਤਾਂ ਸਵੀਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੀਗੀ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਰੋ? ਤੇ ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਲਈ ਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੀ ਸਹੀ ਹੈ ਕੀ ਗਲਤ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਦੁੱਖ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਦੁੱਖ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਾਗਲ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁੱਖ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਲੀਫ, ਤੁਹਾਡੀ ਲੋਨਲੀਨੈਸ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇੰਨੀ ਯੰਗ ਏਜ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਲਵਡ ਵਨਸ ਨੂੰ ਗਵਾਉਣਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰਨ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਰਕਮਸਟਾਂਸਿਸ ਕੀ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਲੇਮ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਆਪਣੀ। ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਕੁਛ ਪਤਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਬਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ। ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਭ 'ਚ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਸੀ? ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੇ ਇਸ ਬੇਮਤਲਬ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਗਵਾਈ ਜਦਕਿ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਸ ਨਾਲ। ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਗਵਾਈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ? ਤੇ 10 ਮਿੰਟ ਕਿਉਂ? ਇਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਇਸ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਨੇ ਆਭਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ। ਇਨਫੈਕਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਆਵੇ, ਸਰ ਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪੂਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਰਵਾਹਾ ਟਰੱਸਟ ਹੈ ਉਸ ਟਰੱਸਟ ਨੂੰ ਫੰਡ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆਏ ਨੇ। ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਨੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਖਰਚੇ ਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਪਵੇ। ਇੰਨਾ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਲੁਕੋ ਕੇ ਰੱਖੀ ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਰਾ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਚਾਲ ਹੈ ਨਾ? ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਬੇਵਕੂਫ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ? ਤੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਪੂਰ, ਜੋ ਇਹ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਝੂਠ? ਬੋਲ। ਆਈ ਸਵੇਰ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸਭ ਸੱਚ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ, ਬਟ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਦੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੇ ਲਿੰਕ ਸਰਚ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਝੁਠਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਸਭ ਸੱਚ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨੋ ਜਾਂ ਨਾ ਮੰਨੋ। ਸ਼ਬੋ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਖੇਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੀ ਭੱਜਣ ਦਾ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਭੱਜਣ ਦਾ ਸਮਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿਓ ਬਸ। ਸਰਤਾਜ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਸਰਤਾਜ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਗਵਾਉਣ ਲਈ ਕੁਛ ਹੋਏ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਗਵਾਉਣ ਲਈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸਰ, ਉਹ ਇੰਨੀ ਡੇਂਜਰਸ ਲੇਡੀ ਨਾਲ ਭੱਜ ਗਏ ਨੇ,
बट वाय क्यों कितना सर ने था वो भी सोचांगे पर होने के सर नु वेखिया जाके ऐसे रणविजय नु पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया तो हुण सर दा भी पता लग जाता कि वो कित्थे ने सरदार सिंह जी तुसी एक थां वेख रहे हो किदां दी है उस लेडी ने सर नु 15 दिन तक इत्थे बंद के रखा सी ओही सर जिहड़े 5 मिनट भी एसी तो बिना नहीं रह सकदे सी उन्होंने इतने 15 दिन कट्टे ने उतो लेडी पता नहीं की बकवास करी जाती सी आई थिंक पागल है शी इज टोटली मैड अरे मैडम देखना जरा सत्ता सिंह जी ये तो आभा है पैंट होगी तो ये इन दोनों के फादर हाँ जी कपूर साहब प्लीज प्लीज बैठो हाउ आर यू नैना मैं ठीक हाँ सर मम्मी तो एवं टेंशन लेंदे रहते ने मेरी लाठी साहब आई एम सॉरी मैं पहला नहीं आ सकिया जिदा मैनू पता चलिया मैं सीधा इत्थे आ तुसी माफी ना मंगो कपूर साहब नाले तुसी कामकार वाले बंदे हैगे हो नाले तुहानू थोड़ी ना पता सी पिछों दी यह सब हो जाएगा नाले जो कुछ होना होंदा ना कपूर साहब वह तो होके ही रहिंदा आवे भावे माड़ा होए तो भावे चंगा होए बस जे उस दिन अपने आप को संभालो गुलाटी साहब प्लीज ऐ सब कुछ होया किदा की दसा कपूर साहब तुम उस दिन तुहाडे नाल घरों दी बाहर निकली है उस दिन दे बाद अज घर आ वड़ी है पर होया की सी लोगों की भैड़ी नजर लग गई बाजार का माड़ा मोटा काम सीगा वह इन्ने काम मुकाया कि वड्डे मंदिर च मत्था टेकन गई मंदिर तो जिवें ही बाहर निकली बस फिर बस करो मम्मी जी हुण तो मैं ठीक हाँ ना तुहाडे कोल बैठी हाँ बथेरिया गालां कढ़ लिया तुसी उस कार वाले नूं हुण बस करो गालां तो उन्हें पैनिया ही चाहिए सी पुत्र नाले अजकल के जो मुंडे होंगे ने ना वह भावे कार ते भावे मोटरसाइकिल चलाते नहीं ने उड़ाते ने ते नाले नैना तो साड़ी ना आसा पासा वेख के ही पार करती पी सी सड़क लेकिन वह कमला जहा मुंडा अपनी लंबी कार लैके ना पुठे पासों चले आता सीगा ते विच लिया के नैना दे मारी कार उन्हें अपनी वो तो भला होवे उस मंदिर दे आए हुए लोकां दा जिन्होंने उसे वेले मैनू हॉस्पिटल च पहुंचा दिता तुहाडा भी बहुत बहुत शुक्रिया कपूर साहब प्लीज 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 तुसी एदा ना करो प्लीज इट्स एम्बैरेसिंग प्लीज जे तुसी ना होंदे कपूर साहब ते कित्थों साडे कोल नैना दा इलाज करवाना होना सी मैं तो सोच के भी मेरा दिल कम जाता वे जे तुहाडा साथ ना होंदा तो साड़ी नैना का पता नहीं की होना सीगा वैसे किशन भाजी ने तो खर्चा चुकन वास्ते कह दिता सीगा सारा लेकिन इस वेले सानू उन्हां कोल मदद लेनी सही नहीं लगी मैं कुछ स्पेशल नहीं किया कपूर इंडस्ट्रीज का रूल है असी सारे अपने इंपलॉयज का इदा ही ख्याल रखते हैं ते हुण भी तुहानू कोई टेंशन लैण दी लोड़ नहीं है तुसी बस नैना का ख्याल रखो ताकि वो जल्दी ठीक हो जाए ते कल तो मैं अपनी पुरानी ड्यूटी ते अवेलेबल हाँ कोई तेल लियाउण ते मंगलसूत्र फाइनल करने वाली ड्यूटी ते मेरी पोस्ट खाली है ना
मैंने तो ऐ वाला बहुत बढ़िया लगा। हाँ जी ऐ जी बहुत सोना जी। खाओ मिन्नू। पर कपूर साहब है ना थोड़ा पुराने डिजाइन का लगता पे है। मैंने तो ऐ पुराने ते नए रिवाज का मिक्स लगता पे है। इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग। मैनू पता है ना कि मैं निखिल नू प्यार नहीं करती, फिर भी उन्हें ब्याह करवा रही। हाँ। ते थानू ये भी पता है कि मैं किन्नू प्यार करती हूँ। अच्छा जी मैं चलना जी। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। सत श्री अकाल। बाय देन। बाय सर। चल दुखती हूँ। पापा जी छड़ो ना गल नू, रिश्ता क्यों तोड़ना है? हम तो अपनी जुबान ना चलावी मेरे मुड़े। और तैनू की पता मैं किन्नी सकीमा लाई फिरदा सी इन्ने दिनों तो। दीता कंपनी दे रूल ही बकवास हैगे ने। वो है प्या ता तोड़ना इसी मूर्खा। तैनू की पता मैं कादे वास्ते ऐ व्याह करान नू फिरदा सी। वीरा तुसी गरम ना हो, ए लो दवाई खाओ अपनी। गुरदीप क्यों होया? गुरदीप इत्थे रहो। की होया भाजी नू? गुरदीप मैं नैना दे रिश्ते की गल करनी है भाजी नाल। मैं गल करके देखा। वेख ला मर्जी तेरी। भाजी इन्ना गुस्सा सेहत वास्ते चंगा नहीं हैगा। इन्ना गुस्सा करोगे तो मंजा फड़ के बह जाओगे। और फिर देखो साड़ी कुड़ी दे रिश्ते की गल है, जे रिश्ता टुट गया ना अही बरादरी च मुंह दिखाण जोगे नहीं रहांगे। किशन पाजी ये सब कुछ कंपनी दे हाथ विच है, साडे हाथ विच कुछ नहीं है। निखिल तू ही अपने पापा नाल गल करके वेखना। पापा जी निखिल वीरे ए लो तुसे दवाई खाओ। हाय रब्बा ए की हो गया? सब ना तोड़ा कित्ता तरिया ही है, हुन ते माफ ही करो वीरे नू। पापा जी निकल। किशन जी तुहानू कंपनी दे सिर्फ एक रूल नाल प्रॉब्लम है ते मैं वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सकदा। पापा जी पापा जी तुसी सुने कपूर साहब ने की किया? हाँ जी मैं कुछ अर्ज करा। ठीक है जी चलदा मैं फिर। सॉरी निखिल मैं ता रूल चेंज करन दी गल करन आया सी। मैं तेरे व्याह दे विच रोला नहीं बनना चाहता। सॉरी क्या रूल बदलेगा? हाँ जी तुहानू रूल नंबर 10 नाल प्रॉब्लम है ना, उदा ते कंपनी पॉलिसी है बट नैना दे निखिल वास्ते मैं पॉलिसी बदल सकता। फिर तो कोई गल ही नहीं आएगी जी, फिर तो है व्याह होगा ही होगा भैन जी।
मतलब मेरा विवाह होगा? हाँ पुत्र जरूर होगा। पुंता तुसी खुश हो ना कि नैना दा विवाह हो रहा है? कपूर साहब तू ही तो हैगे हो जड़ी साड़ी बेड़ी बनने ला सकते हो, अही तो तोड़ा देन कदी नहीं दे सकते। जे तू ही ना होंदे ना फिर निखल दा विवाह नैना नाल कर ही देना सी, पर हुण बिल्कुल नहीं। चंगा रिश्ता कदी नहीं मिलना। चुप कर जा गुरदीप, कान खोल के सुन ले, तुहानू ना पह चाहिदा है, तुहानू खानदान नहीं चाहिदा हैगा, तुहानू चंगी कुड़ी नहीं चाहिदी हैगी, तुहानू सिर्फ पैसे नाल मतलब है ना, कि कोई नौकरी करन वाली वधिया जी कुड़ी लभ लै। नैना नाल बिल्कुल विआह नहीं हो सकता। कान खोल के सुन ले किरण। सॉरी जी, मैं ता पूरी कोशिश की। हाँ जी सरदार जी। हाँ जनाब आ गया मैं, आ जाओ हुण। आना मैं। अच्छा जी मैं निकलदा। निकलदा? विक्रमजीत जी कितने निकलने लगे हो तुसी? जी हुण व्याह ते कैंसल हो गया, इत्थे कोई काम ते है नहीं, मैं इत्थे रखे की करांगा? ले काम नहीं हैगा ते तू ही रुक नहीं सकदे, एड्डी विकार की काली है तुहानू। ओ किरण जी हुण कपूर साहब हमेशा लिए तो साढ़े नाल नहीं रह सकते ना, उन्होंने भी अपने काम काज है कहने जाने, उन्होंने देखने होंगे ने। आहो ये भी गल सही है कि साढ़े गरीबा के घर विच इन्हें कितने नींद आनी है, पर पता नहीं क्यों कपूर साहब एडी छेती तुहानू तोरन का मेरा दिल नहीं करता पिया। की करिए हुण जाना ते पएगा, बहुत सारा काम पे है मेरा। कपूर साहब साडे करके तुहाडा एवें बिना मतलब तो टाइम खराब होया ना? बिल्कुल नहीं, मैं इत्थे बहुत इंजॉय कीता। ओके सच्ची फिर एक गल कहा तुहानू, मेरी गल मनोगे? साडे गरीबां दे घरे पार्टी ते तुही जरूर आना। हुण लंच करोगे जां डिनर करोगे? जिद्दां दी नैना ने पार्टी दित्ती सी ना ओदा नहीं, होटल च वियांगे। ਹੁਣ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਲੰਚ ਤੇ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਡਿਨਰ ਤੇ ਆਉਣਾ ਹੈ? ਲੰਚ ਡਿਨਰ ਕਾਦੇ ਲਈ? ਓਹੋ ਕਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਲੱਗੇ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਵੀ ਤਾਂ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਕਰੀਏ। ਇਟਸ ਓਕੇ ਮਿਸਿਸ ਗੁਲਾਟੀ। ਨਹੀਂ ओके आके मेनू नहीं पता हैगा। गुलाटी जी तुही कहो ना कपूर साहब नू कल अपने घरे जरूर आउणगे पार्टी ते, मेरा दिल तो तांग उठ दिया कि मैं इन्हां नू ना जिन्नी सेवा कर सका घट है, अपने वास्ते कपूर साहब ने बहुत कीता, कहो ना तुही उन्हां नू। कपूर साहब गल तां बिलकुल सही कह रहे ने किरण जी, सानू भी इसी बहाने तुहाडी सेवा करन दा थोड़ा जिहा मौका मिल जाएगा। हुण दसो पक्का वादा करो आओगे ना कपूर साहब तुसी? मैं आऊंगा। एक्चुअली मैं इत्थों बहुत सारी मेमोरीज लेके जा रहा हूं, कई दिन ते मैनू ऐदां लग गया कि जिदा मैं अपनी पुरानी जिंदगी जी रहा। थैंक यू। अच्छा मैं चलना, सत श्री अकाल। तुहाडी दुआवां हमेशा मैनू स्ट्रेंथ देंदी रहिंदियां। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
क्लियर की थी कि नहीं? छड़, तेरे को ना कुछ नहीं होना, तू सिर्फ गाना गुना गाने जोगी है। हाँ सूटी, तू सही कह रही है सूटी, मेरे को गल नहीं होनी। तेनू समझ क्यों नहीं आता, तू गल क्लियर क्यों नहीं करती? बाचो ना, मैं तेन सैड सूट सॉन्ग गाने नहीं देख सकती। हाँ मम्मी जी दे सामने गल कितना क्लियर होगी? कपूर साहब, ऐथों कदों तक वेले हो जाओगे? क्यों, कुछ अर्जेंट हैगा? नहीं कुछ नहीं, वो करो फोन बहुत आ रहे हैं। तो मैंने समझ नहीं आ रहा कि मम्मी जी ने की कमा। ताजी बस एक दिन और, कल ना ए सब दा दी एंड। ओके गड्डी चला यार। और ऐदा किदा हो सकता जनाब? I don't know. मेरा दिल नहीं भी करता ना, ता भी मैं उत्थे पहुंच जाना। I don't know why. लो आ पे सुटो थल्ले। क्यों? अपन सुटो थल्ले। वो मिस स्टूपिड। देखा ना, जे तो अपना दिल नहीं मनिया ते ए पेन नहीं सुट सके तुसी। नैना का काम अपने आप किवें हो जाता है? पर हो तो रहा है ना, मैं समझ नहीं आ रहा क्यों। सर सब कुछ रेडी है, कैन वी स्टार्ट? की रेडी है? सर अज साड़ी जर्नल बोर्ड मीटिंग है। सर ऐयो दिन ते फिक्स हुंदा मीटिंग लाई हर महीने, भूल गए हो तुसी? प्लीज सर तार सिंह जी, इन्नी इंपॉर्टेंट मीटिंग सर कदे भी नहीं भूल सकते। तुसी ठीक कह रहे हो मेरा मैडम, चलो फिर सारे ने बुलाओ। साड़े गरीबां दे घरे पार्टी ते तुही जरूर आना। हुन लंच करोगे जा डिनर करोगे? जिद्दां दी नैना ने पार्टी दित्ती सी ना, ओदा नहीं होटल च वियांगे। पक्का वादा करो आओगे ना कपूर साहब? तुसी मैं आऊंगा। आई थिंक सर रेडी ने। मैं बुलाउनी हां सारयां नूं। जीतू जी हैगे ने? हाँ जी मैं जीतू जी, दसो। तुहानू पता होना मैं तुहानू फोन किया सीगा, इत्थे शाही थाली मिलती है ना, ते उहदे नाल आइसक्रीम फ्री मिलती है। असीं कित्थे बैठिए लंच करन वास्ते? जिथे मर्जी बैठो, जिथे तुहाडा दिल करे। हाँ डाना पुत्र आजो। ओ वेटर इधर आ, ओ गल सुन भाई, एड्डा वड्डा होटल आ एसी नहीं चलता पे, इत्थे बहुत ही गर्मी है। एसी दा चलदा पिया मैम। हां जी मम्मी जी, एक्चुअली ना एड्डा दे रेस्टोरेंट्स दे विच सेंट्रल एसी हुंदा है। आ सेंट्रल सेंट्रल एसी ते मेनू पता नहीं हैगा, मेनू तां बाहली गर्मी लगदी पई है। आ जा उत्थे किते देखदे आ, वाधू गर्मी आ इत्थे। आ सेंट्रल एसी ना बुलाती जी, छेती आओ, इत्थे हवा सोहनी आ रही है ठंडी ठंडी। इत्थे वाह वाह ठंडा ठंडा लगता पिया। पापा जी ये रेस्टोरेंट तो बहुत महंगा लगता पिया। ओ पुत्र महंगा तो हैगा वे, लेकिन आज ना डिस्काउंट ऑफर चलता पिया इत्थे। मेनू लगता डिस्काउंट तो बाद भी ना बहुत बिल बनना इत्थे। कोई गल नहीं पुत्र, हुण कपूर साहब वास्ते इन्ना तां करना ही पैना है ना, ते नाले हुण तेरे विआह दे खर्चे भी थोड़े टाइम वास्ते खाड़ी गए ने। आहो आपां शाही थाली दे नाल ना
ਫ੍ਰੀਜ ਤਿੰਨੋਂ ਜਣੇ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਖਾਣੀ ਹੈ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਬਰ ਰੱਖੋ ਕਿਰਨ ਜੀ, ਕਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਣ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਰਡਰ। ਨੈਣਾ, ਕਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਣਗੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਏਦਾਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਮੰਮੀ ਜੀ? ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਉਣਗੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣਗੇ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕਿਹਾ ਕਦੀ ਮੋੜਦੇ ਨੇ? ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਰਗੇਟ ਸੈੱਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹ ਅਚੀਵ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ। ਰਿਪੋਰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲਸ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਦੀਪ ਕੋਲੀ ਜੀ, ਰਿਪੋਰਟ ਦਿਖਾਓ ਮਿਸਟਰ ਕਪੂਰ ਨੂੰ।